कफ सिरप पी आफ्रिकीय देश गाम्बिया रे 66 पिलांक मृत्यु पर सतर्क करिछि विश्व स्वास्थ्य संगठन। भारत निर्मित कफ सिरप को पीवा पर एते संख्यक पिलांक मृत्यु होइथिबा कुहा जाउछि। ए घटना को अति गुरुतर भावे नेबा सह सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन को तदंत निर्देश दैछन्ति केंद्र सरकार। भारतीय ड्रग्स कंपनी द्वारा निर्मित ठंडा और कास सिरप सेवन पर गाम्बिया रे किछि शिशु गुरुतर हेबा सह 66 जनक मृत्यु होइतिबा संदेह करा जाउछि। विश्व स्वास्थ्य संगठन अनुसार हरियाणा भित्तिक फार्म कंपनी मेडेन फार्मास्यूटिकल द्वारा प्रस्तुत 4टी कफ सिरप आफ्रिकार गाम्बिया को रप्तानी करा जायछि। तदंत सरिबा पर्यंत एहा उपरे रोक लगाइबार आवश्यकता रही। अन्य देश को एही कफ सिरप रप्तानी हेले स्थिति सांघातिक होई पारे। एही कफ औषध सेवन पर शिशु मानक ठारे ब्रुकुक समस्या देखा जिबा परे सेमानकर मृत्यु होइतिबा सूचना। ए औषध नमरे डाई इथालियन ग्लाइकोल एवं एथिलीन ग्लाइकोल थिबा सूचना मिलुछि, जहां अत्यंत विषाक्त और मनुष्य पाई घातक थिबा कुहा जाउछि। एहा द्वारा पेट जंत्रणा, बांती, झाड़ा, परिस्रारे समस्या, मुंड बिंधा, मानसिक अवस्था परिवर्तन सह गुरुतर किडनी समस्या देखा देइता फल रोगीर मृत्यु होइतिबा कुहा जाउछि। Conflict, but is now being turbocharged by climate change. Extreme climate events like floods, cyclones, and droughts further reduce access to clean water and create the ideal environment for cholera to spread. Cholera is deadly, but it's also preventable and treatable. With the right planning and action, we can reverse this trend. Finally, WHO has today issued a medical product alert for 4 contaminated medicines identified in the Gambia that have been potentially linked with acute kidney injuries and 66 deaths among children. The loss of these young lives is beyond heartbreaking for their families. The 4 medicines are cough and cold syrups produced by Maiden Pharmaceuticals Limited in India. WHO is conducting further investigation with the company and regulatory authorities in India. While the contaminated products have so far only been detected in the Gambia, they may have been distributed to other countries. WHO recommends all countries detect and remove this. तेबे गंभीर समस्या इभଳି घटिबा निहाती भाबरे चिंताजनक विषय संपर्कित आलोचना करबा पई मो सहित स्वास्थ्य विशेषज्ञ डॉक्टर सूर्य चौधरी अछंती। स्वागत करूची डॉक्टर आपनको। जति हमें देखिबा हु स्कैनर रे वर्तमान रहिछि भारतीय कफ सिरप, कारण जति हमें देखिबा भारतीय कफ सिरप जोको गाम्बिया रे 66 जण छोट पिलांक मृत्यु होइतबा जो आशंका करा जाउछि, केउठ ना केउठी सेठाकर क्लाइमेट चेंज बा एही कफ सिरप प्रकृत कारण कोन रहिछि, केउ कारणरो मृत्यु होइछि एते संख्यारे पिलांकर? देखो मैडम मु गोटे कथा कहबी, एटा तो किबा डिटेल इन्वेस्टिगेशन पर जाना पड़िबो, किंतु कोठी ना कोठी हमें जो देखुचे जो डुप्लीकेट मेडिसिन किबा फर्जरी मेडिसिन जो अडल्ट्रेशन मेडिसिन एटा तो बहुत कॉमन हे गलानी हम इंडिया रे हमें देखुचे एवं प्रतिदिन किछि ना किछि हमें खबर पाउचे। किछि दिन आगु हमें भी जो टेलमा 40 विषय भी बहुत किछि आलोचना करथले, पुणी आज देखंतु कफ सिरप काली सकाळ हो तो कोनोसी एंटीबायोटिक किबा कोनोसी अन्य मेडिसिन भी डुप्लीकेट हे पारे। तेणु एठी सबुठु बेसी गुरुत्वपूर्ण जिनिस होती जहाँ आज WHO किबा हमर जो ड्रग ऑर्गेनाइजेशन अछि हम देशर CDS को से माने जहाँ आज स्टेप नैछन्ति निहाती भाबरे एटा आगु को आहुरी कडाकटी करबा पड़िबो। जे कोनोसी बा देश होंतु ना काहे कि जत्ते भी छोट भी देश होंतु ना काहे कि जो वर्गर लोक भी अफेक्टेड होंतु ना काहे कि डुप्लीकेट मेडिसिन द्वारा किबा अडल्ट्रेशन मेडिसिन द्वारा मृत्यु घटवा निहाती भाबरे दुखर कथा। लोक माने मेडिसिन खाते डाक्टर माननठु विश्वास रे से माने केमति सुस्थ रहिबे केमति जीवित रहिबे, किंतु यदि से मेडिसिन को
डुप्लिकेट करा जाए एवं एटा तो बहुत बड़ भूल है डुप्लिकेट करबा सहित सेटा को अडल्टरेट करा है माने अडल्टरेशन माने हम जो कफ मेडिसिन किबा जो पिला माने ठंडा ज्वर खास हेले साधारणतः कोनोसी फ्लू रोग हेले किबा भाइरल लोग जो कफ मेडिसिन खाती हम साधारणतः गोटे कफ सप्रेशन थाए डेस्ट्रोमेथासोन टाइप रो टिके एंटी एलर्जिक टाइप रो गोटे एंटीहिस्टामिनिक मेडिसिन थाए किबा जो खासटा को पतला करबा लागि कफ काढिबा लागि गुआफेंसिन टाइप रो किछटा मेडिसिन था एमती दि तीनटा कंपोजिशन थाए एवं आपण भी देखिथिबे आ ऊपर भी डीसीजीआई बहुत किछि नियम नै कि पूर्व जो सब कोडेन फोडेन टाइप रो जो डिफिकल्ट कफ मेडिसिन था जोटा लोक निशा करथि ताकू भी सब बारण कर दिया गेला तो बहुत लाइट मात्रा रे दिया होछि कफ मेडिसिन जोटा पिला मानु रोग ले दिया जाए किंतु एथरे से सब कंपोजिशन रो मात्रा बहुत कम किंतु जेते जो डाइएथिलीन ग्लाइकल किंबा एथिलीन ग्लाइकल जो टॉक्सिक केमिकल्स मिसा जाईची सेटा निहात चिंता कारण कारण सेडा होते बहुत टॉक्सिक केमिकल्स जोटा कि आप जानी पारे मुख्यतः डाइएथिलीन ग्लाइकल आप देखिए तार किसी स्मेल नहीं किंबा हेटा गोटे ओडरलेस किंबा गोटे व्हाइट सब्सटेंस आपण जेकोन जगह अडल्टरेशन पे जदी मिसेबे निहात जानिबा डिफिकल्ट हबो तुन ए जो अडल्टरेटेड मेडिसिन होउची किंबा जो डुप्लिकेट मेडिसिन जहा करा जाउची एटा ना कोनोसी रोगी ना कोनोसी डॉक्टर केही जानि परिबेन अनलेस अंटिल आपण ताकू नै गोटे केमिकल लैबोरेटरी टेस्टिंग करै नाहादी तुन एटा गोटे घोर अपराध मु कहबे एवं बहुत भूल हेजी जदी एमती डुप्लिकेट मेडिसिन जेकोनसी देश को भी सप्लाई भी करा जाउना काहे काली भी कहि हबनी होता हम देश रे केते मेडिसिन डॉक्टर चौधरी आपणको मतरे तुरंत एही कफ सिरप उपरे बैन लगा जिबा जरूरी की निश्चित भाव में कफ सिरप पर तो बैन लगा तो निहाती जरूरी ताको आहुरी तदंत करा जाऊ कोन से केमिकल्स होइची एवं ए जो डुप्लिकेट मेडिसिन खाइबा द्वारा एक तो रोग तो किछि फायदा ही नथियो बरं जहा सिम्पटम्स आसीची पिला मानक जने 600 टा शिशु मृत्युवरण करछन्ती डाइएथिलीन ग्लाइकल जोटा कि आपण संगे संगे स्टोमक एवं किडनी डैमेज कर दे आपण पीवा माते किना पिलांगर पेट काटिबा झाड़ा बांती अबा बहुत पिला डिहाइड्रेशन शॉक को पड़ती बहुत पिलांगर किडनी डैमेज है कि भी किडनी फेलियर है कि भी मृत्युवरण करि पारंती तने ए जो गोटे लाइफ थ्रेटनिंग जो केमिकल्स मिसा जाउची किबा जो सब अडल्टरेशन कराउची ता पर रोक लगे दरकार एवं सबुटु गुरुत्वपूर्ण मु कथा कहबी निहात एबे समय जाईची आपण सिडीएस को कथा कोंदु किबा ड्रग कंट्रोलर ड्रग इंस्पेक्टर कथा कोंदु सेमाने आ सजाग हो जांतु केन आपण देखंतु जे कोनोसी ब्रांड भी डुप्लिकेट हो जाउची जे कोनोसी मेडिसिन भी डुप्लिकेट हो जाउची तने हमकु रेगुलर तदंत करिया पड़िबो इनवायरेबली आपण देखिबे मु कहबी प्रति सप्ताह रे कोउठी ना कोउठी जो हमर स्टॉकिस्ट रहउची रिटेलर शॉप रहउची हम गोटे रैंडम विजिट करिया पड़ो समस्त सैंपल इवन गोटे पैरासिटामोल टैबलेट होना कहीं कि डायबिटीज की बीपी मेडिसिन होना कहीं कफ मेडिसिन भी कहीं ना हो तो सबू को हमको रैंडमली टेस्टिंग करिया पड़िबो एवं सबू को केमिकल लैब रे टेस्टिंग करिकि तयारी करा जाऊ एवं जहां सब आपण देखुचंदी जो सब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सब आपण हरियाणा कथा कोंदु हिमाचल प्रदेश कथा कोंदु से सब जगह जो छतु फुटाळा मैन्युफैक्चरिंग कंपनी सब खोला होउची माने जहां पाखे टिके पैसा रहउची जगह रहउ सेटा मैन्युफैक्चरिंग कंपनी खोल दउची गोटे स्टॉकिस्ट खोल दउची एटा मेडिसिन एटा तो कोनोसी खाद्य पदार्थ किबा कोनोसी सामग्री नुहे एतरटा माने पूरा रेस्ट्रिक्शन होबा दरकार किंतु आम देश रे से रेस्ट्रिक्शन ता कड़ाकड़ी करा जाय पानी एवं एई छतु फुटरा वाला मैन्युफैक्चरिंग यूनिट किबा स्टॉकिस्ट रिटेलर सब खोला जाय एमती असुविधा ही लोक सम्मुखीन होउचंदी तेनु पर्टिकुलर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को परमिशन दिया जाऊ जो माने भलो क्वालिटी भलो ब्रांड माने मेंटेन करचंदी जो फार्मास्यूटिकल्स कंपनी सेटा को मार्केटिंग करचंदी सेमान को ऊपर भी रोक लगा जाऊ एवं जो स्टॉकिस्ट कारण एटा लंबा चेन आपण देखिए मैन्युफैक्चरिंग यूनिट देन फार्मास्यूटिकल कंपनी देन आपनकर स्टॉकिस्ट आसिला रिटेलर शॉप आसिला लंबा चेन एटा चली तो सबु जगह आम किसी ना किसी जो रोचे आम जो कटकणा करने पड़ो और क्वालिटी मेंटेन करा पड़ो जदि न हुए आप देखो पर आम विभिन्न प्रकार खबर पाया बहुत ये जो ड्रग गोटे चली गोटे रैकेट कि जो ड्रग माफिया रोचे बहुत दिन माने कम समय लगे सारा विश्वटा ध्वंस हवा लगे ड्रग माफिया माने सब मैन्युफैक्चरिंग करती तो निहाती भाव में आप देखो केते क्षति हो पाए कहीं मेडिसिन लोक विश्वास रख खाते जब आम से टॉक्सिक केमिकल मिसेबा तो निहाती भाव में समग्र मानव जदि गोटे विपद आनी पारे तेणु एबेठू ही WHO तो अच्छी आम भी भारत सरकार को भी आहरी कड़ाकड़ी पदक्षेप नवा पड़ो जहाँ भी आम सब गोटे विभिन्न प्रकार स्वास्थ्य संगठन रही आपंकर अंतर्जातीय स्तर हो कि इंटरनेशनल हो कि नेशनल लेवल हो समस्त हस्तक्षेप कर केमिति क्वालिटी मेंटेन हो पार सबू मेडिसिन एवं केमिति प्रॉपर वे पर्टिकुलर आमर एतिकी रिटेलर पाखु जिबे एतिकी आम एतिकी स्टॉकिस्ट पाखु जिबे स्टॉकिस्ट एतिकी डिस्ट्रीब्यूटर जिबे
जति रिटेलर्स असबे सब रिटेलर दुकान रे हो किबा सब स्टॉकिस्ट केमि कड़ाकड़ी जांच करा जिवो केमिति विभिन्न प्रकार सब केमिकल टेस्टिंग करा जिवो ए सब प्रति जहां भी हेले ओडा निहाजरे ध्यान दबाउ पड़िबो काहे आगु को जदि एमती हुए लोक को मेडिसिन विश्वास करिवे एवं लोक माने विश्वास रे मेडिसिन खाउतंती जे हां मते रोग होइछि मु डॉक्टर मागल डॉक्टर मेडिसिन देले किंतु डॉक्टर तो मेडिसिन भितर पसि नाहंती किबा को डॉक्टर भी जानि परिबेनी किबा को रोगी भी जानि परिबेन से मेडिसिन ता ओरिजिनल की काई डुप्लीकेट काना जो माने एटा डुप्लीकेट करंती से माने एमिति केमिकल्स मिसांती जोटा पूरा एग्जैक्ट सही मेडिसिन भले हेतिबो सेमटा कलर सेमटा टेस्ट सेमटा कंपोजिशन पाखा बाकी से भले मिसांती जोटा जानिबा कष्टकर हेइ थाइ पारे एवं ये तो डाइथिलिन ग्लाइकोल कथा कहउछ बहुत अडल्ट्रेशन मेडिसिन आपण देखते इवन चॉक पाउडर भी लोक मिसि देन किछि टैबलेट रे लीड टाइप रो मर्क्यूरी टाइप रो विभिन्न टाइप रो हेवी मेटल्स मिसाने मिसा जोटा कि लोक खाइ कि भी सांगे भी मृत्युवरण भी करिसंती तो ए सब होची ओडा विभिन्न प्रकार बड़ लंबा रैकेट गोटे तनो जो सर एटी गुटे साधारण प्रश्न उठुची जने साधारण लोकन को मन रे कि केउठी आमे कहा ऊपर विश्वास करबा मेडिसिन ऊपर ना डॉक्टर ऊपर कहा ऊपर भरोसा करी कि मेडिसिन ग्रहण करबा देखो प्रथम कथा तो मुझे जमी मुझे कहली कौन रोगी हूँ कि डाक्तर हूँ कि जो मैंने मेडिसिन बिकुचंती रिटेलर सब से समस्त जाना डिफिकल्ट कहीं डुप्लिकेट कि फर्जरी होता है आम मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जो लोक मैंने फर्जरी करती हुए तो मुझे कि आम देश नुहे ये तो हुए तो देश बाहर भी चेन भी लंबी थी पारे कहवा भी कष्टर डिटेल इन्वेस्टिगेशन हवा दरकार किंतु सबुठ गुरुत्वपूर्ण आम आम स्तर में केमती सचेतन हो पार आम सब बेल डाक्तर को परामर्श कर मेडिसिन खाइबा आमे माने भी सतर्क हो जिबा जोडे सब ब्रांडेड कंपनी अछि किबा जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हमर भरोसा अछि हमको कंपनी फार्मास्यूटिकल कंपनी ब्रांड देखिबा सहित सब मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी डिटेल लिखाइ जाय सेंति ब्रांडेड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को हम देखिया पड़िबो जोठी विश्वास अछि सेठी सेही कंपनी मेडिसिन सब डाक्टर मानू लिखिबा को अनुरोध द्वितीय जिंस लोक माने ओवर द काउंटर से पैरासिटामोल टैबलेट हो कि एजिथ्रोमाइसिन एंटीबायोटिक हो कि ठंडा ज्वर खास सिरप हो आपण ओवर द काउंटर दया करी केबे ही भी किनंतु नाही आपण सब डाक्टर को परामर्श करंतु जत्ते भी छोट रोग होइताउ एवं डाक्टर परामर्श हिसाब रे औषध सेवन करंतु आजिकली सरकार भी सब विभिन्न प्रकार नियम भी सब काढुचंती हुए तो आगु हुए तो मे बी बारकोड सिस्टम का क्यूआर कोड स्कैनर टाइप सिस्टम हे पारे हमें जानि परिबा से मेडिसिन कोन क्वालिटी होउची किंतु वर्तमान प्राथमिक स्तर रे आपण डाक्टर को परामर्श हिसाब रे औषध नियंतु जहा लेखा होउची ओवर द काउंटर आप मेडिसिन किसी खाइबा दरकार नहीं सब रिटेलर दुकान मान अनुरोध जोटा डाक्टर ने प्रेस्क्राइब करछंती से मेडिसिन दियंतु बहुत समय कोन हुए रिटेलर सब माने से माने तांको मनोसा मेडिसिन कर देबु डाक्टरटा लिखि दे समय का ए मेडिसिन दा अपन ए मेडिसिन खाउ एका मेडिसिन पाखा बाकी एई टाइप रो बहुत जगह भी हेची तनो गोटे सिस्टमैटिक जदि हमें बजाय रखिबा एवं एईटा को रेगुलर तदारक करिया पे जदि प्रशासन तरफ ड्रग इंस्पेक्टर तरफ ड्रग कंट्रोल तरफ जदि गोटे पदक्षेप निया जानता नियाती भाबरे माने जहा भी हेले हमर समाज में गोटे बहुत खुशी होता एवं समस्त बहुत किसी उपकृत हो पाते तेणु एबेठू आमको सजग हो पड़ो डॉक्टर चौधरी डब्ल्यूएचओ तरफ चेतावनी दि जाइए जो वर्तमान तदंत सापेक्ष करा दिल्ली सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन को भी निर्देश दि जाइए कफ सिरप को जहाँकि तदंत सापेक्ष हम तेज आप जो कहते स्टॉकिस्ट हूँ मैन्युफैक्चरर हूँ कंपनी गुड़िक भी तदंत परिसरभुक्त करने सापेक्ष कि हाँ निश्चित देखो ये तो जहाँ बेले आपंकर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हो जिते बड़े सेठी जांच करा जीवो निश्चित भाव कथा उठिबो जे को मैन्युफैक्चरिंग यूनिट रही से मैन्युफैक्चरिंग यूनिट रे तो गोटे मैन्युफैक्चरिंग खाली तो कफ सिरप हुए नहीं विभिन्न प्रकार मेडिसिन तैयारी कर जाए अन्य मेडिसिन क्वालिटी केमती अछि ताकू भी नहीं टेस्ट कर जीवो से जो मैन्युफैक्चरिंग जो फार्मास्यूटिकल कंपनी माने जो मान सेठू मेडिसिन नै चंदी सेमान को पे जांच कर जीवो तो गोटे लंबा डिटेल गोटे इन्वेस्टिगेशन दरकार जो आम जानी पारिबा केमिति कोन आर क्वालिटी रहउची केमिति कोन आगु को आर मेडिसिन होउची तो जदि हम देखंतु आपण टिके स्ट्रीमलाइन हे जिवे आपण देखंतु वर्षे आगु आम कहउतले कोविड समय फ्लाविपिराविर विटामिन सी जिंक ए मेडिसिन भी डुप्लीकेट हेतला जोटा कटक रे बहुत मात्रा धरा पड़तला तो जते बेले गोटे मेडिसिन प्रचुर मात्रा बिक्री हुए तो से मेडिसिन को लोक माने जो मुनाफा को लोक माने अछंती केमिति कम पैसा रे मेडिसिन बिकि देबे एवं तांकर प्रचुर लाभ आनिबे सेति पय डुप्लीकेट करंती किंतु जते बेले सेबे भी देखंतु गोटे रैकेट धरा पड़तला किंतु किछि पदक्षेप निया गलानी से जो लोक माने सेतरे लिप्त थिले से माने 2 मास 3 मास पैसा बाहरी गले पुणी एगेन आउट सिस्टम आरंभ होगला तेणु ये जो नियमटा रही कड़ा कर जाऊ एवं जो माने इनवल्व रहउचंती सेमान को कड़ा कड़ी पदक्षेप निया जाऊ एवं जदि आपण जानउचंती को भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट रे एमती सब करा जाउची डुप्लीकेट मेडिसिन मिसा टॉक्सिक केमिकल मिसे मेडिसिन करतंती टोटल सेटा को बंद कर दो आवश्यक किंतु जो शॉर्ट टर्म 2 मास कि 3 मास फाइन देकी से बंद कर दो पुणी ताबेटा खोल दउचंती
କରୁଛନ୍ତି ଏ ସବୁ ଜିନିଷ ହିଁ ଆଗକୁ ସେମାନଙ୍କୁ ନୂଆ ନୂଆ କ୍ରାଇମ କରିବା ଲାଗି ଗୋଟେ ତାଙ୍କୁ ପ୍ରଶ୍ରୟ ଦଉଛି ଏବଂ ଡ୍ରଗ କ୍ରାଇମ ଟା ଦେଖନ୍ତୁ ମାନେ ବିଶ୍ୱର ସବୁ କ୍ରାଇମ ଠୁ ଗୋଟେ ଡେଞ୍ଜର କ୍ରାଇମ ମାନେ ଲୋକଙ୍କର ଜୀବନ ସହିତ ଖେଳା ହଉଛି ଏବଂ ଯଦି ଆପଣ ଭାବିବେ ସେଇ 66ଟି ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲାମାନଙ୍କ କଥା ମୁଁ ବି ଯାହା ଶୁଣୁଥିଲି ଆପଣଙ୍କ ମାଧ୍ୟମରେ 5 ବର୍ଷ ବହୁତ କମ ଶିଶୁ ଅଛନ୍ତି ସେ ଥରେ ଭାବି ଦେଖନ୍ତୁ କେବଳ ଗାମ୍ବିଆ କଥା ମୁଁ କହୁନି ବିଶ୍ୱର ଯେକୌଣସି ଦେଶରେ ବି ହଉ ଯେକୌଣସି ଦେଶର ମେଡିସିନ ମ୍ୟାନୁଫ୍ୟାକ୍ଚରିଂ ଯୋଉ ଦେଶକୁ ସପ୍ଲାଏ କରାଯାଉ ସମସ୍ତଙ୍କ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଏଇ ଜିନିଷ ରହିବା ଦରକାର ଖାଲି ନୁହେଁ କି ସେଠିକା ଲୋକ ଏମିତି ହେଇଗଲେ ହୁଏତ ଆମ ଦେଶରେ ବି କେତେ ଲୋକ ସେ ମେଡିସିନ ଖାଇବେ କହିବା କଷ୍ଟକର କାଲି ତ ଯାଞ୍ଚ ପରେ ନିହାତି ଭାବରେ ଆଗକୁ ଜଣା ପଡିବ ଆମ ଦେଶରେ କେତେ ଶିଶୁମାନେ ଏଥିରେ ପୀଡ଼ିତ ହୋଇଛନ୍ତି କିମ୍ବା କଣ ହେଇଛି ଏବଂ ବହୁତ ଜାଗାରେ ଆମେ ଦେଖିଛୁ ଏଥିଲିନ୍ ଗ୍ଲାଇକଲ ଅଲ୍ ଅଫ୍ ସଡନ ବି ଲୋକଙ୍କ ଡେଥ୍ ହୁଏନି ବହୁତ ସମୟ ସେମାନଙ୍କର ଗୋଟେ କ୍ରନିକ ଡିଜିଜ ହିଁ ରହିଯାଏ ଆମେ ଜାଣିପାରିବାନି ଆମେ ତ ମେଡିସିନ ଖାଇଛେ 3 ବର୍ଷ 4 ବର୍ଷ ପିଲାଙ୍କର କିଡନୀ ରୋଗ ବାହାରିବ କାହାର ପରିସ୍ରା ବାହାରିବା ବନ୍ଦ ହେଇଯିବ କାହାର ପେଟ ଫୁଲିବା ଆରମ୍ଭ ହବ ଜାଣିବା କଷ୍ଟକର କି ଏଇଟା ତାର ମେଡିସିନ ଡୁପ୍ଲିକେଟ ମେଡିସିନ ଖାଇକି ହେଇଛି କିମ୍ବା ଅନ୍ୟାନ୍ୟ କୌଣସି ରୋଗ ବାହାରୁଛି ତେଣୁ ଲଙ୍ଗ ଟର୍ମ ସାଇଡ ଇଫେକ୍ଟ ବହୁତ ଅଛି ତେଣୁ ସବୁ ଜିନିଷକୁ ଆମକୁ ଧ୍ୟାନ ଦେବାକୁ ପଡିବ ଯଦି ଆମେ ଗୋଟେ ମେଡିକାଲ ଲାଇନରେ କିଛି डॉक्टर चौधरी सूचना अनुसार हरियाणा भित्तिक जो हरियाणा फार्म कंपनी रही मेड इन फार्मास्यूटिकल द्वारा प्रस्तुत ये 4टी कफ सिरप आफ्रिका गाम्बिया को रप्तानी करा जायछि केउना केउंठी गोटिए नुहे भारत बहुत स्थान मानक एमती फार्मास्यूटिकल कंपनी बहुत रही कि जेकी कफ सिरप प्रस्तुत करछंती ताहा उपरे मते वर्तमान तदंत सापेक्ष रहिबा निहाती जरूरी हाँ जमी देखो जो 4टी कंपनी ऑलरेडी से टेस्ट कर धरती से तो बैन लगा दरकार और से जो भी मेडिसिन अन्य जो कौन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट तैयारी करा जाउची भी तदंत करने आवश्यक एवं खाली कफ सिरप नुहे जमी मैडम कहली कि जे सबू मेडिसिन जेकोसी मेडिसिन जो भी कोठी ना कोठी सस्पेक्ट होउची इवन सस्पेक्ट भी न हो आपण रैंडमली जेकोसी गोटे रिटेलर किंवा स्टॉकिस्ट को जाई किंवा मैन्युफैक्चरिंग रैंडमली गोटे टीम विजिट करी गोटा सैंपल को नहीं से चेकिंग पे पठांतु रैंडम जिन करा पड़े खाली कफ सिरप नुहे सबू मेडिसिन पे करिया पड़ो एवं हरियाणा आज आम ना शुणुचे आपण हरियाणा हो आपनकर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी गदा गदा अछि हिमाचल प्रदेश कथा कहंतु गुजरात कथा कहंतु हमर आपनको मतरे समस्त एते प्रति सतर्क रहबा दरकार तबे आपण वर्तमान साधारण लोकन को कोन परामर्श देबे ई घटना को नहीं साधारण लोक मु प्रथमे परामर्श देवी जे आपण प्रथमे जेकोसी भी सिम्पटम्स हो जेकोसी भी थंडा जर खास जेते भी माइनर रोग भी होता ना कहीं आपण डाक्तर को परामर्श करी मेडिसिन खातु अननेसेसरी ओवर द काउंटर मेडिसिन खाइबा दरकार नहीं द्वितीय जिनस बहुत थंडा जर खास ए सीजन जोटा सेल्फ लिमिटिंग आपे आपे भल हो जाय पारे तेणु अननेसेसरी सबू रोग रे अजथा एंटीबायोटिक अजथा कफ सिरप खाइबा किसी दरकार नहीं सब बेले डाक्तर परामर्श करंतु डाक्तर कहबे आपण मेडिसिन खाइबे कि नहीं कि न खाइले भी भल होई पारिबे सेटा कहबो द्वितीय जिनस जदि कौन मेडिसिन खाइला पर आपन को साइड इफेक्ट आसुची किंबा कौन सिम्पटम्स देखौची तो यथाशीघ्र आप डाक्तर को परामर्श करंतु से साइड इफेक्ट एवं जो माने क्रॉनिक मेडिसिन खाउचंदी जथा मु कहली जो टेलमा कथा कहउची किंबा डायबिटीज मेडिसिन जो माने क्रॉनिक रोग रो मेडिसिन खाउचंदी से माने बहुत समय कोन करतंदी माने हमें कहितो परामर्श देता जे आपन किडनी रोग कि ब्रेन रोग डायबिटीज ब्लड प्रेशर अछि एथरे मेडिसिन आपन लाइफ लॉन्ग चलिबो आपन कंटिन्यू आपन मेडिसिन खाय पड़ो कंटिन्यू मॉनिटरिंग करे पड़ो किंतु हमें देखि जे लोक मासे 2 मास मेडिसिन खाइबे टिके स्टेबल हैला पर आउ से माने फॉलो अप आसीबेनी मन इच्छा मेडिसिन किनी खाउतिबे तो से माने को अनुरोध जो माने क्रॉनिक रोग पे गोटे लॉन्ग टर्म मेडिसिन यूज करचंदी आपन प्रति 2 मास किंबा 3 मास जेमति डाक्टर आपन को परामर्श दैचंदी रेगुलर विजिट करंतु हमें मेडिसिन इफेक्ट मॉनिटरिंग करिया सहित जो मेडिसिन साइड इफेक्ट भी रहउती ताकू हमें मॉनिटरिंग करि पारिबु हमें देखि पारिबु जे आपन जो मेडिसिन खाउचंदी आपन इफेक्ट होउची कि नाही माने को आपन ब्लड प्रेशर आरंभ होईची आमे गोटे टेलमा डॉक्टर जहां आपण सूचना देउछती समस्त एथि प्रति सतर्क रहबा निहाती जरूरी बहुत बहुत धन्यवाद एथिले स्वास्थ्य विशेषज्ञ डॉक्टर सूर्य चौधरी।